मुझे सीधा उबालोगे तो मैं फट जाऊंगा और मिर्च बगैर सोचे खाओगे तो जल जाओगे। थोड़ी सी समझ जिंदगी आसान बना देती है। गर्मी को काबू में रखना ही असल कमाल है। सही तरीका हो तो हर चीज आसानी से बन जाती है। बगैर सोचे मुझे खाओगे तो जबान जल जाएगी। थोड़ी एहतियात हर तकलीफ को कम कर देती है। मैं छोटा सा हूँ मगर फर्क बड़ा लाता हूँ। सही वक्त पर सही चीज ही मसला हल करती है।